अगर आपकी कार सेल्फ स्टार्ट नहीं हो रही है तो वीडियो एंड तक ज़रूर देख लेना। कई बार 4-5 बार अटेम्प्ट करने के बाद कार सेल्फ स्टार्ट हो जाती है, कई बार नहीं होती है। की टर्न करते ही क्लिकिंग साउंड आता है और आपकी कार सेल्फ स्टार्ट नहीं होती है। बैटरी न्यू है, फुली चार्ज है, बैटरी के टर्मिनल प्रॉपरली टाइट हैं, फिर भी कार स्टार्ट नहीं हो रही है। की टर्न करते क्लिकिंग साउंड आता है तो आपकी कार की जो सेल्फ स्टार्टर मोटर है उसका सोलेनोइड स्विच ख़राब हो चुका है। आप सोलेनोइड स्विच को न्यू डलवा लें और आपके कार की जो सेल्फ स्टार्टिंग की प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगी। ऐसी और इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना।